फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल लुक्स एंड फ्लेवर्स। आज का हमारा वीडियो थोड़ा सा डिफरेंट और स्पेशल है। मेरे बहुत सारे व्यूवर्स ने रिक्वेस्ट की थी कि मैं प्रोडक्ट रिव्यू स्टार्ट करूं, तो आज से मैं अपने चैनल पर एक नई कैटेगरी स्टार्ट कर रही हूं जिसमें मैं आपके साथ उन प्रोडक्ट्स का एक्सपीरियंस शेयर करूंगी जो कि मैंने पर्सनली यूज करे हैं। इसमें होम अप्लायंसेस, ब्यूटी प्रोडक्ट्स, हेयर प्रोडक्ट्स और भी बहुत सारे सरप्राइजेस हैं। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करिएगा जिससे मेरी आगे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक रेगुलर जाता रहे। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। आज मैं आपके साथ जिस प्रोडक्ट का रिव्यू शेयर कर रही हूँ वो है LG वॉशिंग मशीन 6.5 kg, जिसको मैंने 15 दिन पहले ही परचेज किया है। ये वॉशिंग मशीन और इसके फीचर्स मुझे बहुत अच्छे लगे। तो चलिए इसका रिव्यू स्टार्ट करते हैं। तो ये है मेरी LG की वॉशिंग मशीन 6.5 kg। तो चलिए चलते हैं, देखते हैं इसके क्या क्या फीचर्स हैं। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि इसकी जो बॉडी है वो पूरी तरह से मेटेलिक है, स्क्रैच प्रूफ है। ये इसका फ्रंट व्यू है। इसकी जो सबसे अच्छी बात है वो है इसका स्लाइडिंग डोर, क्योंकि सभी के घर में बच्चे होते हैं और इस तरह से वॉशिंग मशीन बंद करने पर उनका हाथ इसमें आने के चांसेस नहीं रहते, क्योंकि ये बहुत ही स्मूथली स्लाइड होता है डोर। ये इसकी बैक साइड है। बैक साइड पर आपको कुछ अटैचमेंट्स करनी होंगी, जैसे कि पीछे बैक साइड पर ये नोज़ल दिया हुआ है। इसके अंदर फिल्टर होता है छोटा सा, जिसको इस तरह से बाहर निकाल करके आपको टाइम टू टाइम क्लीन करना होता है। उसके बाद ये बहुत ही ईजिली अंदर फिट हो जाता है। इसके साथ एक पाइप मिलती है जो कि आपको इसमें अटैच करनी होती है। इसके 2 सिरे होते हैं। एक सिरा आप इस नोज़ल में अटैच करेंगे और दूसरा सिरा आप नलके में अटैच करेंगे। तो ये वाला जो सिरा होता है वो इस नोज़ल में अटैच होता है। तो इसको हम इस तरह से घुमा करके अच्छे से टाइट कर देंगे, जिससे ये इसमें परफेक्टली फिट हो जाएगा। अब इसका जो दूसरा पॉइंट है इसको हम नलके के साथ फिट करेंगे। इसके साथ एक और अटैचमेंट मिलता है कि पहले से ही आपको नल के साथ फिट करना पड़ेगा। ये पेच की मदद से टाइट हो जाता है। इसको बहुत अच्छे से टाइट करना पड़ेगा आपको, नहीं तो पानी जो है वो लीक करेगा। तो मैंने तो इसे प्लम्बर से टाइट करा लिया है, आप भी इसी तरह से कर सकते हैं। तो आपको जिस भी नल पर वॉशिंग मशीन लगानी हो आप इसमें परमानेंटली उसको फिट करा सकते हैं। तो आपको जिस भी नल में वॉशिंग मशीन लगानी हो आप इस अटैचमेंट को उसमें परमानेंटली फिट कर सकते हैं। अब इसके साथ ये पाइप बहुत ही ईजिली अटैच हो जाता है। इसको नीचे की तरफ पुश करेंगे और इसको इस तरह से घुमाते हुए सेट कर देंगे। अब नीचे ये ड्रेन पाइप है। नीचे पर यहाँ नोज़ल बना हुआ है, यहाँ पर आपको ड्रेन पाइप फिट करना है, जहाँ से वॉशिंग के बाद पानी बाहर की तरफ निकलेगा। तो यहाँ मैंने ड्रेन पाइप फिट कर दिया है। अब चलते हैं मशीन की तरफ। इसका स्विच लगा देते हैं। नल के साथ पाइप फिट करने के बाद हम नल ऑन कर देंगे। अब मैंने वॉशिंग मशीन का प्लग लगा दिया है और बटन ऑन कर लेंगे। तो अब मैं आपको इसके अंदर की बॉडी दिखाती हूँ। इस तरह से आप देख सकते हैं पूरी मेटेलिक बॉडी है इसके अंदर। ये क्लीनिंग फिल्टर है जिसको इस तरह से आप बाहर की तरफ पुश करके निकाल सकते हैं और इसको आप टाइम टू टाइम क्लीन करते रहिए, क्योंकि कपड़े धोने के बाद इसमें थोड़े थोड़े रेशे फंस जाते हैं, तो उसको क्लीन करना बहुत ज़रूरी होता है। आप चलते हैं इसके ऑपरेशन बोर्ड की तरफ। इसमें बहुत सारे प्रोग्राम्स दिए हुए हैं जिसको आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर है नॉर्मल प्रोग्राम। अगर आप सभी तरह के कपड़े एक साथ धोना चाहते हैं तो आप नॉर्मल प्रोग्राम चूज़ कर सकते हैं। एक्वा रिजर्व प्रोग्राम में आपका पानी सेव होता है और इसमें आपकी इलेक्ट्रिसिटी भी सेव होती है। फेवरेट प्रोग्राम में आप अपना फेवरेट प्रोग्राम चुन सकते हैं। टब क्लीनिंग में आपको मंथली टब क्लीन करना होता है, जो कि LG की तरफ से रिकमेंडेड है। टब क्लीन का बटन प्रेस करके आप एवरी मंथ आप इसका अंदर का टब बहुत ही ईजिली क्लीन कर सकते हो। अब यहाँ फर्स्ट प्रोग्राम की तरफ चलते हैं। ये है नॉर्मल प्रोग्राम। इसमें नॉर्मल टाइमिंग लगती है और सभी तरह के कपड़े आप एक साथ वॉश कर सकते हो। दूसरा है जेंटल वॉश। अगर आपको साड़ी वगैरह वॉश करना है, लाइट वेट कपड़े वॉश करने हैं, तो आप जेंटल वॉश का ऑप्शन चुन सकते हो। क्विक वॉश में आपकी टाइमिंग कम लगती है, आपको जल्दी वॉशिंग ख़त्म करना हो तो आप क्विक वॉश कर सकते हो। इसमें आपका पानी भी कम लगता है। और दूसरा है स्ट्रॉन्ग वॉश। आपको हार्ड कपड़े धोने हो, जैसे कि जीन्स वगैरह धोना हो, पैंट्स धोनी हो, ज़्यादा मैले कपड़े धोने हो, तो आप स्ट्रॉन्ग वॉश का ऑप्शन चुन सकते हैं।
उसके बाद ये स्पिनिंग आता है। स्पिनिंग में आप सबसे लो का ऑप्शन है, जिसमें बहुत ही माइल्ड कपड़े होते हैं, जैसे कि साड़ी वगैरह करना है, बहुत ही लाइट कपड़े करने हैं, तो आप लो का ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। माइल्ड में आपको स्वेटर्स वगैरह वॉश करने हैं तो माइल्ड का ऑप्शन कर सकते हो, और ज़्यादा हार्ड कपड़े हैं जैसे कि जीन्स वगैरह है तो हाई का ऑप्शन चुनते हो। मैं हमेशा मीडियम ऑप्शन चुनती हूँ। तो प्रोग्राम्स में मैंने यहाँ नॉर्मल ऑप्शन लिया है और स्पिनिंग में मैंने यहाँ पर मीडियम का ऑप्शन लिया है। इसके बाद आता है रिंसिंग का ऑप्शन। रिंसिंग में 4 लेवल्स हैं। आप चाहें तो 1 टाइम रिंसिंग कर सकते हैं, 2 टाइम्स, 3 टाइम्स, 4 टाइम्स। 1 टाइम रिंस करना चाहते हैं यानी कि एक बार आप पानी से कपड़े निकालना चाहते हैं तो उसके लिए 1 प्रेस करेंगे, 2 बार निकालना चाहते हैं तो 2, इसी तरह से 3 और 4 है। तो मैं 1 टाइम रिंसिंग करती हूँ, इससे पानी भी सेव होता है। आप चाहें तो 2 टाइम भी रिंसिंग कर सकते हैं। इसके बाद बारी आती है वॉश सिस्टम की, कि आपको कितनी देर कपड़ों को वॉश करना है। 3 से लेकर के 25 मिनट्स की यहाँ पे टाइमिंग होती है। आप 3, 6, 9, 10 कितने भी मिनट इसमें सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं नॉर्मली 10 मिनट का टाइम सेलेक्ट करती हूँ वॉशिंग के लिए। लेकिन अगर आप सोकिंग का ऑप्शन चाहते हैं, जैसे कि आप ऊपर देख रहे हैं यहाँ पर सोक, वॉश, रिंस और स्पिन का ऑप्शन है। जब तक आप 21 तक जाते हैं तो ये तीनों ऑप्शन ऑन हो जाते हैं, वॉश, रिंस एंड स्पिन। तो जैसे ही आप 25 पर क्लिक करेंगे आपका सोक का ऑप्शन ऑन हो जाएगा। आप चाहे तो इसे सोक कर सकते हैं, पर मैं ये रिकमेंड करूँगी कि आप ये ऑप्शन चूज़ किए बिना भी कपड़ों को सोक कर सकते हैं, तो उसमें आपकी इलेक्ट्रिसिटी सेव होती है। तो यहाँ पर आप 10 से 15 मिनट्स तक का टाइम जो है वो बेस्ट है। तो मैं यहाँ पर 10 मिनट का टाइम चूज़ कर रही हूँ। उसके बाद बारी आती है वाटर लेवल की। वाटर लेवल आप कितना लेना चाहते हैं। यहाँ पर साइंस बने हुए हैं वाटर लेवल के 2, 4, 6, 8, 10। 10 तक वाटर लेवल चूज़ करती हूँ। वाटर, अगर आपके पास पानी की कोई कमी नहीं है तो 10 तक वाटर लेवल चूज़ करें, उससे कपड़े बहुत अच्छे से वॉश हो जाते हैं और कपड़ों को प्रॉपरली घूमने का जो है स्पेस मिल पाता है। तो यहाँ पर मैं 10 वाटर लेवल चूज़ कर रही हूँ। 10 वाटर लेवल चूज़ करते ही मेरा यहाँ पे टाइमिंग आ गया है 43 मिनट्स, यानी कि ये पूरा प्रोसीजर जो है वो 43 मिनट्स में कंप्लीट होगा, जिसमें मेरा वॉश, रिंस और स्पिन होगा। अगर आप चाहें तो कपड़े स्टार्ट करने से पहले आप सोकिंग कर सकते हो। बीपर आप ऑफ कर सकते हो, लो कर सकते हो, हाई कर सकते हो। अगर आपके घर में बच्चे हैं तो आप चाइल्ड लॉक लगा सकते हो। इसके लिए आपको रिंस वाले बटन को कुछ देर तक प्रेस करना होगा, इससे आपका चाइल्ड लॉक का ऑप्शन ऑन हो जाएगा। इसके बाद किसी भी बटन को प्रेस करने पर इसमें कोई भी चेंजेस नहीं होंगे। तो अगर आप चाहें तो रिंस को दोबारा से प्रेस करके आप चाइल्ड लॉक को ऑफ कर सकते हैं। ये डिले बटन है। अगर आप चाहते हैं कि आपका जो वॉशिंग सिस्टम है वो कुछ टाइम बाद कंप्लीट हो तो यहाँ पर आप डिले का ऑप्शन चुन सकते हैं, या 3 आवर्स से लेकर के 9-10 आवर्स तक का टाइम आप सेट कर सकते हो। तो अब ये हमारा प्रोग्राम जो है वो सेट हो गया है। अब हम स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो वॉशिंग जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। इसी बटन से आप प्रोग्राम को पॉज भी कर सकते हैं और फिर से इसको स्टार्ट भी कर सकते हैं। तो मैंने स्टार्ट बटन प्रेस कर दिया है। जैसे ही आप ऊपर का कवर खोलेंगे यहाँ पर DE एरर दिखाने लग जाएगा। जैसे ही आप कवर को बंद करेंगे प्रोग्राम फिर से स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ प्रोग्राम स्टार्ट हो गया है और मेरी मशीन ने पानी लेना स्टार्ट कर दिया है वॉशिंग के लिए। जो हमने वाटर लेवल सिलेक्ट किया था उसके अकॉर्डिंग मशीन पानी ले लेगी। उसी दौरान आप इसमें डिटर्जेंट डाल सकते हैं। ये डिटर्जेंट के लिए स्पेस बना हुआ है, यहाँ पर आप डिटर्जेंट डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर 3 से 4 चम्मच डिटर्जेंट डाल रही हूँ। अकॉर्डिंग टू लॉन्ड्री आपने डिटर्जेंट डालना है। अब हम इसमें कपड़े डाल देते हैं। कपड़े इसमें डालने के बाद में अगर आपके कपड़ों के कोई कॉलर्स मैले हैं, कोई वाइट क्लोथ्स हैं बीच में, तो आप उसके कॉलर्स को रब करके उसको क्लीन कर सकते हैं और उसके बाद आप मशीन में उसको वॉश कर सकते हैं। तो ये मैंने मशीन को बंद कर दिया है। जैसे ही यहाँ पर वाटर लेवल कंप्लीट होगा मशीन चलना स्टार्ट हो जाएगी। अब यहाँ पर वॉशिंग हो चुकी है। वॉश होने के बाद एक बार कपड़े घूमते हैं, ड्राई होते हैं और उसके बाद फिर रिंसिंग के लिए यहाँ पर पानी आना शुरू हो जाता है। अब ये कपड़े घूम के थोड़े से ड्राई हो जाएंगे। उसके बाद मेरी मशीन ने वापस पानी लेना शुरू कर दिया है और अब ये कपड़ों को पानी से निकालेगी और जो भी एक्स्ट्रा वाटर होगा वो ड्रेन पाइप के ज़रिए बाहर निकलता जाएगा। तो अब ये मेरे कपड़ों की वॉशिंग हो चुकी है और अब स्पिनिंग टाइम बचा है 9 मिनट का। तो अब मेरे कपड़े जो है वो स्पिन हो रहे हैं। यहाँ पर मेरी ये स्पिनिंग कंप्लीट हो चुकी है। बीपर बज गया है। तो ये मेरे कपड़े जो है वो बिल्कुल तैयार हो गए हैं। ये
मेरे कपड़े हाफ ड्राई हो गए हैं। अब इसको थोड़ा सा मैं बाहर सुखा लूँगी तो ये कपड़े पूरी तरह से ड्राई हो जाएंगे। फ्रेंड्स, देखा आपने ये कितनी स्मार्ट वॉशिंग मशीन है। आप इसमें बहुत ही आराम से और बहुत ही कम समय में अपनी लॉन्ड्री वॉश कर सकती हैं और खास करके ऑफिस गोइंग लोगों के लिए ये बहुत ही अच्छी है। इसमें कपड़े भी बहुत ही अच्छे से क्लीन होते हैं। जबकि दूसरी फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के साथ ये कंप्लेंट रहती है कि उसमें लॉन्ड्री अच्छे से, कपड़े अच्छे से वॉश नहीं होते। तो इसमें ये प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं है। इसमें कपड़े बहुत अच्छे से क्लीन होते हैं, कपड़ों के रेशे भी नहीं जाते हैं, कपड़ों के कलर भी परफेक्टली बने रहते हैं और सबसे इम्पोर्टेंट 90% तक कपड़े ड्राई होकर के निकलते हैं, जिससे उनको सूखने में ज्यादा समय भी नहीं लगता। आई होप आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो उसको लाइक जरूर करिएगा और मेरी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा। मैं फिर से आपसे न्यू वीडियो के साथ मिलती हूँ। तब तक के लिए बाय बाय।